अरे तुम कौन हो? जल्दी से अपना चेहरा दिखाओ वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। रुकिए पुलिस अंकल, इन्हें गोली मत मारिए, ये तो मेरी मम्मा है। मैं जादू से मम्मा का रंग वापस लाती हूँ। किसका मतलब है पक्का तुम ही भूत होगे? जल्दी से बताओ तुम कौन हो? अंकल अंकल रुक जाइए, ये मेरे पापा है। नहीं बेटा, ये एक भूत है। रुकिए अंकल, मैं अभी पापा का रंग वापस लाता हूँ। जादू मेरा चल जाए, पापा का रंग वापस आ जाए। अरे तुम तो सही कह रहे थे, इसका मतलब जो आखिरी में बचा है वही चुड़ैल है। अरे बेटा तुम जल्दी बताओ, तुम इसे जानते हो क्या? नहीं अंकल, मैं इन्हें नहीं जानता। इसका मतलब यही भूत है। इसका असली रूप सामने लाने के लिए ये बटन दबाओ, ये बटन दबाओ। अरे बाप रे, मैं तो पकड़ी गई।